सिर्फ सच्ची हेल्थ ट्रीटमेंट घर बैठे सबसे पहले पाने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल स्विच भी ज़रूर दबाएं। थैंक यू। नमस्कार, एक बार फिर से हाजिर हूँ आप लोगों की सेवा में। मैं रोहित अपने इस हेल्थ चैनल गॉड गिफ्ट ट्रीटमेंट पर, सिर्फ इसी इच्छा के साथ कि मैं आप लोगों के लिए मानव शरीर में उत्पन्न होने वाली बहुत गंभीर बीमारियों के बिल्कुल ही आसान और घरेलू कामयाब इलाज आप लोगों की सेवा में पेश कर सकूं। तो दोस्तों, इसी कोशिश में एक छोटा सा कदम और। दोस्तों, सर्दियों का समय शुरू हो चुका है। ऐसे में खांसी और ज़ुकाम हो जाना सामान्य बात है। ज़ुकाम फिर हर व्यक्ति संभाल लेता है, कुछ दिनों में अपने आप भी ठीक हो जाता है। कुछ गर्म तासीर की चीज़ों का घर पर सेवन करके इस पर काबू पाया जा सकता है। परंतु खांसी ये एक बहुत ही गंभीर समस्या है। बहुत सारे लोगों को ये जन्म देती है। जैसे कि ये एक शुरू हल्की सी खराश से होती है, परंतु 2 से 3 दिन में ही ये बॉडी में ऐसा इन्फेक्शन पैदा कर देती है कि बुखार होना लाजमी है। अगर समय पर इलाज ना किया गया तो ये खांसी की तकलीफ़ इतनी बढ़ जाती है कि खांसते खांसते मुंह से ब्लड तक आने लगता है। उसके अलावा फेफड़े कमज़ोर हो जाते हैं और टीबी तक इंसान को हो सकती है। दोस्तों, खांसी आमतौर पर 2 प्रकार की होती है, एक बलगमी और दूसरा सूखी यानी कि ड्राई। और आज हम बात करेंगे सूखी खांसी के ऊपर। दोस्तों, जैसे ही किसी व्यक्ति को ये समस्या महसूस होती है, वह तुरंत 3-4 चीज़ों के इस्तेमाल के ऊपर जोर देता है, जैसे कि गुड़, अदरक, लहसुन, हल्दी। इन सब चीज़ों को अलग अलग तरीके से कॉम्बिनेशन में इस्तेमाल करता है, परंतु ये डिसीजन बिल्कुल गलत है। सूखी खांसी में कभी भी गर्म तासीर की चीज़ों का सेवन नहीं करना चाहिए। अज्ञानतावश बहुत लोग ऐसा करते हैं, परंतु इससे उनकी समस्या का बिल्कुल भी समाधान नहीं होता, सिर्फ प्रॉब्लम बढ़ जाती है। तो फ्रेंड्स, कभी भी इन गर्म तासीर की चीज़ों का सेवन सूखी खांसी में ना करें। ये चीज़ें बलगमी खांसी में आराम देती हैं, सूखी में नहीं। ओके दोस्तों, इस समस्या का समाधान का बेहद ही आसान और घरेलू तरीका मुझे मेरे गुरुजी ने आज से कई वर्षों पहले बताया था। तो सोचा आज आप लोगों के साथ इसको शेयर किया जाए। और इसके लिए हमें ज़रूरत है सिर्फ़ और सिर्फ 2 सामान की। एक ये दूध, दूसरा ये घी। घी आप किसी भी कंपनी का इस्तेमाल करें, कोई इशू नहीं है, चाहे घर पे निकालते हों। बस घी गाय के दूध का नहीं होना चाहिए। इसको बनाने का तरीका बिल्कुल सिंपल है। सबसे पहले गैस ऑन करके एक फ्राई पैन उसके ऊपर रख दीजिए, उसमें 2 चम्मच घी छोड़ दें। घी जैसे ही अच्छे से गर्म हो जाए, तत्पश्चात 1 गिलास दूध 150 से 200 ml उसमें डाल दीजिए। बॉईल हो जाए, गैस ऑफ कीजिए, दूध गिलास में ले लीजिए। अगर आवश्यकता हो तो उसमें चीनी मिला लें। गुड़ उसमें भूल के भी ना मिलाएं, कोई फ़ायदा नहीं होगा, प्रॉब्लम वहीं की वहीं रह जाएगी। ज़रूरत पड़े तो उसमें थोड़ी सी चीनी मिला लीजिए, नहीं तो अगर ऐसे पी सकते हैं तो बहुत अच्छा। आराम से बैठ के उस गुनगुने दूध को धीरे धीरे एक एक सिप करके गले से नीचे उतारें। जैसे जैसे ये घी युक्त दूध गले से नीचे उतरेगा, प्रॉब्लम में रिलीफ मिलना शुरू हो जाएगा। इतने अच्छे इस नुस्खे के रिजल्ट्स हैं, जिस व्यक्ति को बताया, किसी व्यक्ति को तो पहले दिन से रिलीफ मिल गया, किसी को 2 दिन में, किसी को 3 दिन में, अपनी अपनी कंडीशन के ऊपर है। दोस्तों, एक बात का ध्यान और जरूर रखिए, इस समस्या में शहद का सेवन बिल्कुल ना करें। उसकी भी तासीर गर्म होती है, फ़ायदा होने की बजाय नुकसान होगा। और फ्रेंड्स, सभी प्रकार के पेशेंट इस नुस्खे को इस्तेमाल कर सकते हैं। हाई बीपी, लो बीपी, बस सिर्फ डायबिटीज़ के पेशेंट इसमें एक काम कर सकते हैं, घी की मात्रा को आधा कर दीजिए। बहुत ही कामयाब नुस्खा है, इस्तेमाल कीजिए, अपने नियर्स एंड डियर्स को शेयर कीजिए। तो फ्रेंड्स, बहुत ही जल्द फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए नमस्कार।